हेलो दोस्तों, तो मैं सुमित और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सुमित मारियो। तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि पीसी में मेरा तो 32 बिट है विंडोज 7, उसमें आप एयरफोन से रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं ये रेड वाली है, ये स्पीकर है। आपको ध्यान रखना, सबसे पहले इसको लगाना है और ये एयरफोन को उसके बगल में लगाना है सेकंड बार में। जब इसको लगा लेंगे इसके बाद इसको लगाना है। तो आप लगा लेंगे तो इसमें कुछ सेटिंग्स करनी रहती हैं। तो चलिए मैं आपको इस पीसी में बताता हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने पीसी में। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं हम आ गए अपने पीसी के अंदर। उसके बाद आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है, उसके बाद हार्डवेयर एंड साउंड, उसके बाद ये साउंड पे, उसके बाद देखिए स्पीकर, ये डिफ़ॉल्ट डिवाइस बता रहा है, मैंने इसको प्लग इन कर लिया है। उसके बाद रिकॉर्डिंग, माइक्रोफोन, इसको भी मैंने प्लग इन कर लिया है, तो ये आ चुकी है। आप देख सकते हैं मेरा 3.5 mm का जैक है, आपका कोई भी हो सकता है। उसके बाद ये 3 दिखा रहा है, इसमें से आपको स्पीकर चूज ही करना है, स्पीकर। उसके बाद ये कंटिन्यू, इसको हटा कर यहाँ कंटिन्यू, फिर यहाँ इसको भी कर लीजिएगा। उसके बाद लेवल्स, इसको 80-90 होगा तो इसको 100 कर लीजिएगा। उसके बाद माइक्रोफोन बूस्टर, आपको अगर बढ़ा देंगे तो आपकी साउंड रिकॉर्ड थोड़ी तेज हो जाएगी, अच्छी नहीं आएगी। उसके बाद आपको इतना ही पे करना है। उसके बाद आपको डिसेबल और साउंड इफेक्ट से हटाकर इमिडिएट मोड पर करना है, ध्यान रखिएगा, इमिडिएट मोड। उसके बाद ओके, उसके बाद यहाँ कंफर्म पर करना है क्लिक, फिर यहाँ सेटअप माइक्रोफोन, फिर उसके बाद नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। और ये देख सकते हैं मेरी साउंड रिकॉर्ड हो रही है, ज़्यादा तेज़ नहीं रही हो लेकिन साउंड रिकॉर्ड हो रही है। नेक्स्ट आ चुकी है, देखिए नेक्स्ट कीजिएगा, फिर उसके बाद फिनिश। आप देख सकते हैं कि मैंने आपको बताया एयरफोन से कैसे साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो आपके में अगर साउंड रिकॉर्ड नहीं होती है तो मुझे ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताएं, मैं उसका वीडियो ट्यूटोरियल बना दूंगा। तो मेरा दूसरा चैनल भी है, उसमें मैं गेमिंग का चैनल बनाता हूँ, IGI 1 और 2 का, जाके देख के आइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है मैंने दी रखी है, वहाँ से जाके उसे ओपन करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और बेल आइकन मत दबाना प्लीज़, बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो फिर वीडियो डालूंगा तो आप तक आएगी नहीं। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। उसमें हम IGI 1 और 2 का बनाएंगे। कुछ दिन बाद हम GTA 5 पर भी बनाएंगे, स्टार्ट करेंगे अब GTA 5 पर भी। अभी यहाँ ऑनलाइन मिल नहीं रही है, इसीलिए मैं ऑफलाइन पर इसको परचेस करूँगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय।